Join your hands, close your eyes. Yes, start. Good morning, God. This is your day. I am your child. Show me the way. Okay, nice. Now, what time it is? What do we all do? Warm up time. Come on, everyone, stand up. Vegetables, count on your finger and say Ishwari.
Potato. Very good. Count and say potato. Tomato. Very good. Brinjal. Very nice. Brinjal. Very nice. Capsicum. Very good. Cabbage. Very nice. Spinach. Very good. Very nice. There are many more, but it's good. Very good. Very nice. Come on, your teacher has come. Please wish teacher. Good afternoon, teacher. Good afternoon, student. Good afternoon, teacher. Good afternoon, beta. Thank you, Sara, ma'am. Thank you, ma'am. Come on, everyone. I'll take leave. Okay, bye. Yes, ma'am. Bye. Okay. Hello, kids. How's everyone? Good? You all are nice? Yes? Okay, very nice. Now, kids, do you want a breather for 1 minute? Do you want a breather? Okay, take a breather for 1 minute. Drink some water if you want, okay? Go drink some water, then we'll start the class after that. Everyone, have some water if you want, okay? Just relax for 1 minute. So, how's everyone? Good? You all are nice? Yes? Nice, thank you. Hello, how are you? I'm fine. Very nice. Okay, kids, now we shall start with our studies. Okay, kids? Now? Yes, teacher. Okay, kids, now do you remember what we did yesterday? Just recap of that. Okay, कल हमने क्या किया था आपको याद है सबको ये शुभ्रा do you remember Shubhra what we did yesterday very good Shubhra we did the number 19 yesterday 1919 do you remember that all of you do you remember that sabko yaad hai 1919 yes okay good now if I ask you what number comes after which number can you answer that let me see Shivansh kya aapko pata hai 15 ke baad kaun sa number aata hai what comes after 15 do the counting if you don't remember if you can't say the answer do the counting from 1 16 very good after 15 1515 what comes after 1515 1616 do the counting and see 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 and then 16 so what comes after 1 5 15 1 6 16 very good very nice Rahat. Very good keep it up okay now who's going to answer me okay Tanaya you tell me what comes after number 10 can you tell me what comes after 10 do the counting 11 good but who's answering that I'm asking Tanaya and who's Anvesha are you answering that yes ओके बेटा म्यूट कर दो अभी आई विल आस्क यू आल्सो मैं आपसे भी पूछूंगी ठीक है अन्वेषा जब मैं आपका नेम लूंगी ना तब आप आंसर करना ओके गुड गर्ल नाउ तनाया आप मुझे बताओ व्हाट कम्स आफ्टर 10 10 नंबर बोलो
11. Very nice. 11. Let's do the counting and see. 1, 3, 14. 1, 4, 14. 1, 5, 15. 1, 6, 16. Very good, Tanaya. Okay, but I'm asking you, what comes after 10? 10 के बाद क्या आता है? 11. Very nice. Now let us do the counting. All of you will do together. Tanaya, you gave the right answer. Very good, beta. Very nice. Okay, now mute yourself. Everybody do the counting with me and let's see, has Tanaya given the right answer? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. And what comes after 10? 11. Very nice, Tanaya. Good job. Now, Ishwari, you answer. Ishwari, tell me what comes after 1, 2, 12? Counting karke, agar aapko samajh nahi aata, to counting karo 1 se. 1, 2, 12 ke baad kya aata hai, Ishwari? 11, 12, 13. Yes. 11 ke baad khali, 11 ke baad batao, what comes after 11? What did I ask you? Did I ask you 11 or 12? I forgot. 12. I think 11. What comes after 11? 12. Very good, Ishwari. 11 ke baad kya aata hai? 12. 12 comes after 11. Okay. So, sab log counting karke dekho apni fingers pe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. And then 11 ke baad 12. 1, 2, 12. Okay? Very good. Okay, now Ruhi, you tell me. Ruhi is there? Yes, Ruhi. Please tell me what comes after number 9. 9 ke baad kya aata hai, Ruhi? What happened, Ruhi? You're not in a mood to answer today, yes? It's okay, take your time. I'll come to you later. Okay? Don't trouble mama, okay? Mama ko pareshan nahi karo. Uthu beta. Main aapse baat nahi karu. Okay, Ruhi? Kuch pooch li, bolo. Bata. Bata. It's okay, koi baat nahi. If she's not in a mood, that's fine. Okay, now. You tell me, Sanaya, you tell me. What comes after number 9? Number 9 ke baad kya aata hai, Sanaya? This is number 9, right? Let us do the counting. Unmute kar do. Sanaya, mute hata do. 1, 2. Doodh nahi taake, shik mein taake, rani paani taake. 5. Doodh na bol do, fakat paani. Shivansh, you tell me now. Tell me what comes after number 18. 1, 8, 18. 1, 8, 18 के बाद क्या आता है? Counting करके देखो. चलो counting करते हैं. 1, say with me. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 1, 2, 12,
1, 3, 13. 1, 3, 13. 1, 4, 14. 1, 5, 15. 1, 7, 17. 1, 7, 17. 1, 8, 18. 1, 8, 18. और 18 के बाद क्या आएगा? 18, 19. Yes. So what is the answer? Our answer is 19. Okay. Good. Very good, Shivansh. Now mute कर दो. Please mute yourself, Shivansh. Okay. Now who's going to answer? Anvesha, आप बताओ मुझे. Anvesha, you tell me. What comes after number 7? What comes after 7? Let's do the counting. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aur 7 ke baad abhi kya aayega? 8. Very nice. So what comes after 7? Number 8. Okay, very good. Okay, now Lokeshwari, aap batao mujhe. Okay, Lokeshwari. Now you tell me what comes after number 14. What comes after number 14? 15. Very good, Lokeshwari. Excellent. Very nice. What comes after 14? 15. Let us do the counting, all of you. Lokeshwari ne sahi answer diya, bada counting karke bhi dekhenge. Okay, put yourself on mute. One. Everybody count with me. One. Very nice, very prompt answer. Good. Very good. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Excellent. Very nice. Very good. Keep it up. Now put yourself on mute. So everybody understood, we have to keep on practicing this every day. What comes after? Okay, what comes before? Orally we practice every day. Whenever we get practice. What comes before and what comes after? ये हमने किया है छोटे नंबर्स के साथ भी फ्रॉम 1 टू 10 ओके हु इज ऑन म्यूट राघव म्यूट कर दो बेटा बहुत डिस्टरबेंस आ रही है पीछे से प्लीज म्यूट करो थैंक यू ओके नाउ किड्स दिस इज अबाउट मैथ्स वी रिवाइज द नंबर्स नाउ आई एम गोइंग टू गिव यू एक्सरसाइज टुडे ऑन बिफोर एंड आफ्टर ओके ट्राई टू डू विद काउंटिंग I know it's too early for you to give a prompt answer like this. वो आप practice के साथ आपको आएगा, okay? तो अगर आपको answer नहीं आता, do counting on your fingers, okay? It is going to take a little bit of time, but this is how you're going to learn, okay? चलो, अभी हम आज हम क्या सीखेंगे? आज हम एक नई चीज सीखेंगे. First of all, मैं आपको एक छोटी सी चीज बताती हूँ, एक story बताती हूँ. We'll say a small story about a girl. ठीक है? आपका daily routine क्या होता है? आप सुबह उठते हो, breakfast करते हो, right? So let us take for example Ishwari. Ishwari gets up in the morning. Yeah, got up in the morning. She listen to me carefully. Okay? She ate her breakfast. Then she dressed up for the school. She went to the school. Okay, she ate her lunch. Now she played in the school. अभी मैं ये जो सारी चीजें बता रही हूँ ईश्वरी के बारे में that वो सुबह को उठी उसके बाद उसने breakfast किया फिर वो school के लिए ready हुई school गई school में उसने अपना lunch खाया और अपने friends के साथ खेला इन सारी चीजों में एक word है जो word आपको बताता है कि आप क्या काम कर रहे हो आप व्हाट आर यू डूइंग आप क्या चीज कर रहे हो क्या एक्शन कर रहे हो दैट वर्ड इज कॉल्ड एक्शन वर्ड व्हाट इज इट कॉल्ड एक्शन वर्ड रिपीट आफ्टर मी यू शुड नो द नेम से विद मी एक्शन वर्ड बिकॉज यू शुड नो कि आपने क्लास में क्या पढ़ा है यू शुड नो द टॉपिक व्हाट इज द टॉपिक एक्शन वर्ड एक्शन वर्ड नाउ सी अभी मैंने आपको ईश्वरी की स्टोरी बताई ईश्वरी कैसे जब वो स्कूल जाती थी लास्ट ईयर कैसे उठती थी रोज ब्रेकफास्ट करती थी फिर स्कूल के लिए निकल जाती थी तो इन सब चीजों में एक काम एक एक्शन एक वर्ड था जो आपको बताता था कि वो क्या काम कर रही है फॉर एग्जाम्पल ईश्वरी एट हर ब्रेकफास्ट जो उसने खाना खाया तो कौन सा वर्ड है एट एट मीन्स खाना तो जो वर्ड है एट उससे आपको पता चल रहा है ना ईश्वरी ने कौन सा काम किया तक किया उसने खाना खाया शी एट फूड सो जो वर्ड है एट इट इज कॉल्ड एक्शन वर्ड मींस वो वर्ड जो आपको कोई काम दिखाता है जिससे आपको पता चलता है कि आप क्या काम कर रहे हो अभी मैं आपको और एग्जांपल देती हूँ ओके For example, अभी आप सब खड़े हो जाओ All of you stand up. Please stand up. Now, if I say jump, everybody jump. Jump करो, jump, jump, jump. Very nice. Keep on jumping. Jump, jump, jump. Yes, very good. Now stop, stop. आपने जो jump किया ऐसे उससे पता चला ना आप क्या कर रहे हो कोई काम कर रहे हो action कर रहे हो ना कौन सा एक्शन कर रहे हो जंपिंग का कौन सा एक्शन कर रहे हो जंपिंग सो जंपिंग क्या होता है जंपिंग इज अ एक्शन वर्ड वो क्या दिखा रहा है कि आपने क्या किया जंप किया ओके नाउ एवरीबॉडी डू दिस एक्शन खाना खाने का आप सब खाना खा रहे हो चलो सब ऐसे करके दिखाओ मुझे कैसे खाना खाते हो या अपनी ब्रेड खाते हो या रोटी खाते हो या प्लेट में से चावल राइस खाते हो
दिस इज हाउ यू ईट विद द स्पून राइट. सब लोग अपने तरीके से खाते हैं. एवरीबडी चलो सब करके दिखाओ मुझे खाना कैसे खाते हो. डू द एक्शन. यस मिल्क ऐसे ड्रिंक करते हो. आपको एक्शन करना पड़ता है ना, काम करना पड़ता है ना उस चीज को कंप्लीट करने के लिए. तो वो जो वर्ड है ड्रिंक करना वो क्या दिखाता है, एक्शन दिखाता है. क्या दिखाता है, एक्शन. ऐसे ही खाना खाना ईट, ईट क्या दिखाता है, एक्शन. कोई काम हो रहा है यहाँ पे, खाना खाया जा रहा है. सो ईट इज व्हाट, एक्शन वर्ड. ऐसे ही आप जॉगिंग करो, चलो एवरीबॉडी रन, प्रिटेंड कि आप रन कर रहे हो. डोंट रन, जस्ट प्रिटेंड. ऐसे भागो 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 तेज से. यस वेरी गुड. रन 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 रन. यस तो जब आप रन कर रहे हो तो कोई काम हो रहा है ना यहाँ पे, एक्शन हो रहा है ना. सो रन क्या होता है, रन इज अ एक्शन वर्ड. व्हाट इज इट, एक्शन वर्ड. सो कोई भी वर्ड जिससे आपको पता चलता है कि कौन सा काम हो रहा है उसे हम क्या बोलते हैं, एक्शन वर्ड. द वर्ड विच शोज द एक्शन इज कॉल्ड एक्शन वर्ड. ओके नाउ अगर मैं पेंसिल से राइटिंग करती हूँ, इफ आई टेक अ पेंसिल इन माय हैंड एंड राइट समथिंग ऐसे, तो क्या यहाँ पे एक्शन हो रहा है. शुभ्रा टेल मी. यस एक्शन हो रहा है. वेरी गुड. सो राइट करना एक्शन होगा, एक्शन वर्ड है राइट. यस इट इज एक्शन वर्ड. व्हाई, बिकॉज इसमें हम कोई काम कर रहे हैं, हम राइटिंग कर रहे हैं, इसलिए राइट करना, राइट इज अ एक्शन वर्ड. ओके नाउ स्टडीज करना. यू स्टडी फ्रॉम द बुक लाइक दिस, रीडिंग करते हो ना, स्टडी फ्रॉम द बुक, यस और नो. बुक में से स्टडीज करते हो ना, तो स्टडी करते हुए आप एक्शन करते हो. यस हम कोई काम कर रहे हैं, खाली नहीं बैठे हैं, कोई एक्शन हो रहा है यहाँ पे. कौन सा एक्शन हो रहा है, स्टडीज का. आप बुक लेके, ऐसे बुक लेके उसमें से स्टडीज कर रहे हो राइट, है ना. सो स्टडी इज अ एक्शन वर्ड. इज इट ट्रू और फॉल्स, स्टडी एक्शन वर्ड होगा. यस अन्वेषा, स्टडी का एक्शन वर्ड है. यस इट इज अ एक्शन वर्ड बिकॉज यहाँ पे कोई काम हो रहा है, कोई एक्शन हो रहा है. यस शुभ्रा यू आर राइट. ऐसे ही आप मिल्क पीते हो, यू ड्रिंक मिल्क लाइक दिस, है ना. ड्रिंक करते हो तो कोई काम कर रहे हो आप ड्रिंक करते हुए. यस आपको अपना हैंड मूव करना पड़ रहा है, यहाँ पे एक्शन हो रहा है ना, एक्शन इज हैपनिंग. सो इसलिए हम ड्रिंक को क्या बोलते हैं, ड्रिंक इज ऑल्सो एन एक्शन वर्ड. ओके ना आप स्किपिंग करते हो, स्किपिंग ऐसे करते हैं ना लाइक दिस. स्कूल में स्किपिंग किसने की है, स्किपिंग अपने घर पे किसने स्किपिंग की है रोप से. Yes, Shubhra does it. Very good, Shubhra. It is a very good exercise. Okay? So, aap jab skipping karte ho, to you are doing action. Yes, right or wrong? Yes, we are doing action. Aise karke hum jump karke skipping karte hai, right? So, skipping kya hoga? Skipping is a action word. What is it? Action word. Okay, abhi sab log baith jao. Chalo, everybody sit down. नाउ मैं आपको कुछ एक्शन वर्ड्स बताती हूँ जो आपको मुझे बताना है कि वो एक्शन वर्ड है कि नहीं है. इज इट अ एक्शन वर्ड और नॉट अ एक्शन वर्ड. ओके इट्स ओके. अगर आपको आंसर नहीं आता दैट्स ओके, आई विल हेल्प यू, बट दिस वे आपको पता चलेगा, इट विल बी मोर क्लियर टू यू. ओके नाउ वी विल स्टार्ट विद युग. युग आप मुझे बताओ. ओके युग आप वॉक करते हो, वॉक करके जाते हो टू गेट योर टू योर फ्रेंड्स हाउस, अपने फ्रेंड के घर में ऐसे वॉक पैदल पैदल वॉक करके जाते हो. तो वॉक वॉक एक्शन वर्ड है क्या, इज इट एक्शन वर्ड. यस वेरी गुड, बिकॉज इसमें आप कोई काम कर रहे हो, काम कर रहे हो ना, एक जगह खड़े होके तो वॉक नहीं हो सकती, उसके लिए आपको अपने पैर चलाने पड़ेंगे, आगे चलना पड़ेगा. सो वॉक क्या है, वॉक इज अ एक्शन वर्ड. व्हाट इज इट योग, से एक्शन वर्ड.
वेरी गुड यू. यस वेरी गुड. ओके नाउ ईश्वरी आप मुझे बताओ. यू टेल मी ईश्वरी. मामा आपके लिए आपका फेवरेट पिज्जा लेकर आई है. ओके नाउ यू आर ईटिंग इट. आप उसको खा रहे हो. ईट. व्हाट आर यू डूइंग. ईटिंग. ईट. ईट का एक्शन वर्ड है. इज इट एक्शन वर्ड. यस वेरी गुड. इट इज एक्शन वर्ड बिकॉज आप खा रहे हो. दैट इज व्हाई. कोई एक्शन हो रहा है वहां पे. काम हो रहा है. नाउ यू टेल मी तनाया. आप मुझे बताओ आप अपनी क्लास में गए एंड आप रेस में पार्टिसिपेट करते हो. जब आपका स्कूल था लास्ट ईयर या अभी आगे शुरू होगा स्पोर्ट्स डे पे आपने रेस में पार्टिसिपेट किया. आपको पता है ना रेसिंग क्या होता है. ओके यू पार्टिसिपेटेड इन द रेस एंड यू आर रनिंग इन द रेस. सो रन करना एक्शन वर्ड है क्या. इज इट एक्शन वर्ड. यस इट इज एक्शन वर्ड. वेरी गुड. व्हाई. बिकॉज उसमें हमें कुछ हरकत दिखाई दे रही है. कुछ काम हो रहा है ना. वी आर मूविंग अ बॉडी. वेरी गुड. यस नाउ शुभ्रा आप मुझे बताओ शुभ्रा. ओके नाउ शुभ्रा आपकी मैम ने होमवर्क दिया है करने के लिए. ठीक है. गिवन यू होमवर्क. आप पेंसिल से पेपर के ऊपर राइटिंग करते हो. क्या वो एक्शन वर्ड होता है. राइट एक्शन वर्ड है. यस इट इज. वेरी गुड. व्हाई. बिकॉज यहाँ पे कुछ काम हो रहा है ना. आप राइटिंग का काम कर रहे हो इसलिए राइट इज अ एक्शन वर्ड. वेरी गुड. पुट योर सेल्फ ऑन म्यूट. नाउ यू टेल मी सनाया. आप मुझे बताओ आपकी मामा आपका फेवरेट डिश बना रही है. आपको क्या सबसे अच्छा लगता है. व्हाट डू यू लाइक टू ईट. पाव भाजी. ओके सो आपकी मामा आपके लिए कुकिंग कर रही है एंड शी सेज चलो आज मैं आपकी फेवरेट डिश बनाती हूँ. एंड शी मेक्स योर फेवरेट डिश दैट इज पाव भाजी. शी इज कुकिंग इन द किचन. वो क्या कर रही है. कुकिंग. इज इट अ एक्शन वर्ड. क्या कुकिंग एक्शन वर्ड है. यस. व्हाई. बिकॉज आपकी मामा को काम करना पड़ रहा है ना कुकिंग करने के लिए. शी हैज टू मूव हर बॉडी. शी हैज टू डू सम एक्शन टू डू इट. राइट. दैट इज व्हाई कुकिंग इज अ एक्शन वर्ड. ओके नाउ लोकेश्वरी यू टेल मी. लेट मी थिंक व्हाट एग्जांपल शुड आई गिव टू लोकेश्वरी. लोकेश्वरी आपको जंप करना बहुत अच्छा लगता है. You like jumping a lot. Okay? आप अपने फ्रेंड आपको अच्छा लगता है ना जंपिंग करना. हाँ ओके वेरी नाइस. नाउ लोकेश्वरी आप जंपिंग खाना भी अच्छा लगता है. Okay, very nice, Lokeshwari, very nice. Okay, now Lokeshwari, listen, आप jumping कर रहे हो up and down. कल पढ़ा था ना हमने up and down. Now आप jump कर रहे हो तो jump करते जो word है jump, जो action है jump, क्या वो action word है jump? क्या उसे action दिख रहा है? Very good, Lokeshwari, very nice. Jump is a action word क्योंकि उसमें हमें कुछ एक्शन दिखाई दे रहा है. हरकत हो रही है. हम ऊपर नीचे कूद रहे. ओके वेरी नाइस लोकेश्वरी. नाउ शिवांश यू टेल मी. आप अपनी रीडिंग कर रहे हो. आप अपनी बुक को रीड कर रहे हो. ओके अभी तो आप छोटे हो रीडिंग करने के लिए. पर जब थोड़े बड़े हो गए तो बुक्स को रीड करोगे. अभी आप पिक्चर्स रीड करते हो ना स्टोरी बुक में. पिक्चर्स देखते हो ना शिवांश. यस तो आप पिक्चर्स को रीड कर रहे हो या लुकिंग एट द पिक्चर्स रीडिंग कर रहे हो. तो रीडिंग करना क्या एक्शन वर्ड है. इज इट एक्शन वर्ड. यस. व्हाई. बिकॉज उसमें कुछ एक्शन हो रहा है. आप कुछ काम कर रहे हो. राइट. ओके नाउ यू टेल मी राघव. आप मुझे बताओ राघव. यू टेल मी दैट आप मॉर्निंग में रोज एक्सरसाइज करते हो सपोज. ओके दैट आप रोज सुबह उठ के एक्सरसाइज करते हो. एक्सरसाइजिंग एक्शन वर्ड. यस एक्शन वर्ड है.
यस वेरी गुड राघव, बिकॉज एक्सरसाइज करते हुए आपको एक्शन करना पड़ता है, आप एक जगह तो बैठे नहीं रह सकते ना। वेरी गुड। नाउ सर्वज्ञा यू टेल मी, नाउ सर्वज्ञा यू टेल मी दैट आप टीवी देख रहे हो, आप टीवी देख रहे हो, आपका फेवरेट कार्टून आ रहा है, ओके, एंड यू आर वॉचिंग योर फेवरेट कार्टून। व्हाट वॉचिंग, वॉचिंग मतलब देखना। नाउ देखना क्या एक्शन वर्ड है, वॉचिंग इज एक्शन वर्ड। यस यस यस, शो मी अ थम्स अप लाइक दिस इफ इट इज यस, जस्ट शो मी अ थम्स अप, थम्स अप। यस वेरी गुड सर्वज्ञा, यस इट इज एक्शन वर्ड। आप जब आप कोई चीज देख रहे हो, कोई काम कर रहे हो, सो वॉचिंग इज ऑल्सो एन एक्शन वर्ड। ओके, अभी मैं आपको एक लिस्ट दिखाती हूँ एक्शन वर्ड की। एवरीबडी म्यूट, राघव म्यूट कर दो बेटा, डिस्टर्बेंस है पीछे से। आई थिंक योर टीवी इज ऑन, प्लीज म्यूट योरसेल्फ। ओके, नाउ लेट मी सी, शो यू, लुक एट माई स्क्रीन, वी आर गोइंग टू सी सम मोर एक्शन वर्ड्स और हम उसको करके भी देखेंगे, फिर हम एक्चुअल के एक्शन भी करेंगे एंड सी हाउ इट फील्स। ओके किड्स, सी दीज आर द एक्शन वर्ड्स, यहाँ पे पिक्चर बने हुए हैं, एंड लेट अस लर्न अबाउट दीज वर्ड्स। सी फर्स्ट वर्ड इज व्हाट, प्लेइंग। आप पिक्चर में देख रहे हो ना, किड्स आर प्लेइंग। एम आई ऑडिबल टू यू फर्स्ट ऑफ ऑल, शुभ्रा कैन यू हियर मी, शुभ्रा आपको आवाज आ रही है मेरी? ओके गुड। नाउ सी पहला पिक्चर किसका है, पहला पिक्चर है द किड्स आर प्लेइंग, बच्चे खेल रहे हैं ना, सो प्ले करना क्या होता है, एक एक्शन होता है, राइट? सो प्लेइंग इज ऑल्सो एन एक्शन वर्ड। एवरीबडी से विद मी, प्लेइंग। सब म्यूट पे रख के तेज से बोलेंगे एंड लेट योर मामा लिसन टू योर वॉइस, मामा से बोलो वो आपकी आवाज सुनेंगी। प्लेइंग, प्लेइंग, ओके, सो प्लेइंग एक एक्शन वर्ड है, राइट? नाउ द नेक्स्ट पिक्चर, सी द बच्चा है वो टीवी देख रहा है, राइट? व्हाट इज ही डूइंग, ही इज वॉचिंग टीवी। सो टीवी देखना क्या, वॉच करना एक्शन वर्ड है, यस, व्हाई? बिकॉज उसमें कोई एक्शन हो रहा है, सो वॉचिंग, से विद मी, watching, watching, very good. Now the next one is skipping, which I told you, skipping, right? जो हम exercise करते हैं and खेलते भी हैं, कुछ लोग school में exercise करने के लिए skipping करते हैं, some kids like playing skipping game, right? So skipping करना भी एक action word है, skipping, say loudly everyone, skipping, skipping, skipping. Okay, so say with me, playing, playing, watching, watching, skipping, skipping. Now see over here, there are more action words. This one is reading, जो मैंने आपको बताया था, जब आप बड़े हो जाओगे आपको reading करना भी आ जाएगा। अभी आप story books में खाली pictures देखते हो ना, ऐसे आप read भी करने लगोगे, so reading is also an action word, reading bhi ek action word hai, so say with me loudly, reading, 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 very good. Now ye dekho, this is something new, brushing. aap log roz brush karte ho na, morning mein, night mein, so wo bhi ek action hota hai, right? agar aap apna haath nahi hilaoge, action nahi karoge, to kya brush kar sakte ho? No, it's not possible. You have to do, move your body. You have to do a action of cleaning. आपको अपने दांत साफ करने के लिए अपने हाथों को हिलाना पड़ेगा, तो वो क्या होगा, एक्शन होता है, that is why brushing is also an action word. So say with me loudly, brushing, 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 very good.
And now the next one is cleaning. Okay, आपकी मामा क्लीनिंग करती है या फिर कोई भी घर पर जो आपके मेड आती है वो क्लीनिंग करती है, मेड आंटी है ना. सो क्लीनिंग इज ऑल्सो एन एक्शन, वो भी एक एक्शन होता है. आप भी अपनी चीजों को क्लीन करते हो राइट. मे बी आपको भी अपनी चीजें क्लीन रखनी चाहिए राइट. सो क्लीनिंग इज ऑल्सो एन एक्शन वर्ड. से विद मी क्लीनिंग. क्लीनिंग वेरी गुड. अभी हम ये जो बाकी के तीन एक्शन वर्ड्स है कल करते हैं बिकॉज इतना सारा आपको एक दिन में याद रखना डिफिकल्ट होगा. लेट अस रिवाइज इट फ्रॉम द बिगनिंग. से द एक्शन वर्ड्स विद मी. फर्स्ट इज प्लेइंग. रिपीट आफ्टर मी. प्लेइंग. प्लेइंग. वॉचिंग. वॉचिंग. Watching. Skipping. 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 Reading. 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 Brushing. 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 Cleaning. Cleaning. Very good. Now, Abhi, just remember these six words. Tomorrow, we are going to do rest of the words. Okay, kids? I'm going to send you a screenshot. मैं आपको इसका screenshot भेज दूँगी revision के लिए so that you can revise. It is there in your book. This is Unit 3, Part 12. Okay, if you want, you can note it down. Unit parents, you can note it down. Unit 3, Part 12. इनकी book में है, third Unit 3 में, third book में. ओके एंड मैं स्क्रीनशॉट भी भेजूंगी फॉर दोज पेरेंट्स हु डू नॉट हैव द बुक्स. आई विल सेंड द स्क्रीनशॉट एंड दे कैन रिवाइज ओनली द वर्ड्स व्हिच आई हैव डन विद देम. नो नीड टू रिवाइज द वंस व्हिच दे हैव नॉट डन इन द क्लास. ओके एंड वी आर गोइंग टू रिवाइज द रेस्ट ऑफ द वर्ड्स टुमारो. Okay, kids. So, did you understand action words today? Tomorrow we are going to revise this again. हम कल फिर से continue करेंगे और revise करेंगे इसको. और अभी आपका homework क्या होगा? आपको खाली orally revise करना है and आपको मुझे कल एक एक action word बताना कोई भी जो इस list में उससे अलग अपने आप से सोच के. Just observe yourself. अपने आप को देखो. आप क्या काम कर रहे हो? आपकी मम्मा क्या काम कर रही है? और खाली एक word, simple word. कोई भी एक सिंपल वर्ड आप ऑब्जर्व करोगे और कल मुझे बताओगे. एवरीवन वन एक्शन वर्ड. ओके ओके ऑल ऑफ यू अंडरस्टूड. सबको समझ आया? यस. कल मुझे आपको कोई भी एक एक्शन वर्ड बताना याद करके जो आपके जो मैंने आपको बुक में से बताया वो उससे अलग कोई भी एक एक्शन वर्ड. ओके ऑब्जर्व करना है कि आपकी मम्मा क्या करती है, पापा क्या करते हैं, दादी क्या कर रही है, आप क्या कर रहे हो. ओके वो देख करके आपको मुझे ऑब्जर्व करके एक एक्शन वर्ड बताना है. ओके ओके किड्स डन. ओके चलो नाउ दैट्स ऑल फॉर टुडे. एवरीबॉडी प्लीज स्टैंड अप. लेट अस डू द प्रेयर्स नाउ. फोल्ड योर हैंड्स ऑल ऑफ यू. से विद मी थैंक यू गॉड. For the world so sweet. Thank you, God. Thank you, God. For the food we eat. Food we eat. Thank you, God. Thank you, God. For the birds that sing. That sing. Thank you, God. Thank you, God. For everything. For everything. So close your eyes and say, God bless my mommy. God bless my daddy. And my teachers. Help me always.
to keep them happy. Okay, let us do the national anthem. Hands by your side, all of you on mute. Stand straight. Nobody will move now. Okay? 1, 2, 3, start. Niganuman Adhinayak Jaya He Bharat Bhagya Vidhata Punjab Sindh Gujarat Maratha Dravid Utkal Banga Vindhya Himachal Yamuna Ganga Ujjwal Jaladhi Taranga तब शुभ आशीष मांगे गाहे तब जय गाथा जन गण मंगल दायक जय हे भारत भाग्य विधाता जय हे जय हे जय हे जय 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 हे जय हिंद. ओके किड्स, बाय बाय फॉर नाउ. टेक केयर ऑफ योर सेल्फ. ओके, बाय ऑल ऑफ यू. बाय बाय माय लवली किड्स. बाय.